बार जंगल में तेज आंधी बारिश आई। एक छोटा सा चिड़िया का बच्चा अपने घोंसले से गिर गया। हाथी हाथी गज्जू ने उसे देखा और अपनी बड़ी सूंड से उठाकर सुरक्षित जगह पर रख दिया। बंदर मीको ने पत्तों से छोटा सा छाता बना दिया। तोता चिको पास ही बैठकर उसे गाना सुनाने लगा ताकि वह डरे नहीं। धीरे धीरे बच्चा मुस्कुराने लगा। उसकी माँ उड़ती हुई वापस आई और बोली, धन्यवाद दोस्तों, तुमने मेरा बच्चा बचा लिया। सारे जानवर बोले, हम सब मिलकर एक दूसरे का परिवार हैं।